आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने राजस्थान में एक रैली को संबोधित करते हुए कांग्रेस नेता सचिन पायलट के भ्रष्टाचार का मुद्दा उठाते हुए सीएम अशोक गहलोत पर जमकर निशाना साधा। दरअसल रविवार को राजस्थान में एक रैली को संबोधित करते हुए अरविंद केजरीवाल ने कहा कि दोनों पार्टियां यानी कांग्रेस और बीजेपी भ्रष्टाचार में लिप्त है। वसुंधरा राजे की सरकार के दौरान अशोक गहलोत उन पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाते थे। आज जब अशोक गहलोत की सरकार सत्ता में आई तो सचिन पायलट उनसे वसुंधरा राजे को गिरफ्तार करने के लिए कहते रहे, लेकिन अशोक गहलोत ने कहा कि मैं उन्हें गिरफ्तार नहीं करूंगा, वह मेरी बहन की तरह है। सीएम केजरीवाल के इस बयान का वीडियो अब सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। तो ऐसे में आइए आपको सुनाते हैं सीएम केजरीवाल ने अपने बयान में क्या कुछ कहा। सुनिए सीएम केजरीवाल का बयान। इतना भ्रष्टाचार और दोनों मिलके करते हैं। जब वसुंधरा राजे की सरकार थी, यही अशोक गहलोत आरोप लगाते थे कि वसुंधरा राजे पैसे खा गई, वसुंधरा राजे ने भ्रष्टाचार कर दिया। कहते थे कि नहीं कहते थे? अब जब इनकी सरकार आई, वो बेचारा सचिन पायलट रो रो के मर गया। कहता है वसुंधरा राजे को गिरफ्तार करो, गहलोत कहता है मैं नहीं करता, मेरी बहन लगती है। अब तुम्हारी बहन हो गई। पहले तुम चिल्लाते थे कि वसुंधरा राजे पैसे खा गई, अब जब सरकार में आए तो तुम्हारी बहन हो गई। तो ये तो बहन भाई का रिश्ता हो गया जी दोनों का। आज मैं राजस्थान के लोगों से जानना चाहता हूं, आपको दोस्ती की राजनीति करनी है? अगर आपको इनको बहन भाई के रिश्ते की राजनीति करनी है, इनको वोट दे देना। बता दें कि राजस्थान में साल के आखिर में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर तैयारियां शुरू हो गई है। कांग्रेस को एक बार फिर राज्य में सरकार बनाने की उम्मीद है, तो वहीं दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी को भी इस बार जीत का भरोसा है। तो वहीं अब आम आदमी पार्टी भी राजस्थान के रण में कूद गई है। चुनाव को लेकर लगभग सभी दलों ने अपनी अपनी तैयारियां शुरू कर दी है। वीडियो डेस्क amarujala.com। अमर उजाला अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर YouTube पर सर्च करें अमर उजाला, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताजा खबरें, वो भी HD क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि हर खबर हो आपके घर। अमर उजाला, निष्पक्ष, निर्भी, निरंतर।